बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि अस्हाब सय्यिदना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हर्बलिस्ट अदील खान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, आज की ये वीडियो खांसी के मुतालिक। आज मैं आपको अपना आजमूदा नुस्खा सदका जारिया के तौर पे बताने जा रहा हूँ। वो हजरात जिनके गले के अंदर खराश है, गला खराब हो जाता है, दर्द करता है, आपकी आवाज़ बैठ जाती है, आपको खांसी है पुरानी से पुरानी, आप तरह तरह के शरबत दवाएं ले लेकर नुस्खे इस्तेमाल करके थक चुके हैं, आपको पहली खुराक रिजल्ट दिखाएगी इंशाल्लाह। नाजरीन, ये मेरा आजमूदा नुस्खा है, मेरा अपना, मैं अपने पेशेंट को भी रिकमेंड करता हूँ। आज सदका जारिया के तौर पे लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। नाजरीन, नुस्खे की तरफ बढ़ने से पहले चंद फवायद इसके मैं आपको बताता चलूँ। अगर आपको बलगम है ना, आपको गले में टॉन्सिल्स हो चुके हैं, गले के अंदर खराश है, कफ, कोल्ड, इरिटेशन ऑफ थ्रॉट, गले की खराश, इंशाल्लाह आजमूदा है और बहुत बेहतरीन इसके रिजल्ट होंगे। आपने एक कहवा तैयार करना है। चंद चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। आप वीडियो को मुकम्मल वॉच कर लिया करें, फिर कहते हैं हकीम नुस्खे नहीं बताते। हकीम आपको नुस्खे बताते हैं, लेकिन अक्लमंद शख्स वो होता है जो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं वो लोगों को इसलिए नहीं बता रहा होता कि उनके अंदर कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। तो आप कोशिश करें जो चीज़ आपको जैसे बताया जाए उसके मुताबिक आप बनाकर इस्तेमाल किया करें, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा। सबसे पहले नाज़रीन, मैं आपको चंद चीज़ें दिखा देता हूँ। आपने ये किसी भी हर्बल स्टोर, प्रसाद स्टोर से ले लेनी है, ठीक है? साफ़-सुथरी, कोई इतनी ज़्यादा महँगी नहीं है, आसानी से आपको मिल जाएँगी। ये लेकर आपने इसका कहवा तैयार करना है। देख सकते हैं नाज़रीन, ये 4 चीज़ें हैं जो आपके सामने है इस वक़्त। पहले नंबर पर है पोस्ट डोडा, दूसरे नंबर पर है दारचीनी, तीसरे नंबर पर है सूंड और चौथे नंबर पर है मुलट्ठी। ये 4 चीज़ें आपने लेनी है, ठीक है? किसी भी आप पंसार स्टोर पे जाएँगे तो आपको आसानी से ये मिल जाएँगी। पोस्ट डोडा जो है ये खुश्क होता है, सही है? ये आपने देख लिया, ये आपको ड्राई मिलेगा। नाज़रीन, मैंने आपको चीज़ें दिखा दी हैं, ये चीज़ें आपने लेनी हैं और आपने बराबर वज़न, आपने 1 से 2 इंच का टुकड़ा आपने दालचीनी का लेना है, इसके अंदर आपने 1 इंच का टुकड़ा सूंड का ले लेना है, इसके साथ आपने 2 डंडियाँ मुलट्ठी की ले लेनी है, इसके साथ आपने थोड़ा-सा पोस्ट डोडा ले लेना है। ये 4 चीज़ें हैं नाज़रीन और बहुत बेहतरीन है। आपने 3 कप पानी का लेकर उसके अंदर आपने ये सारी चीज़ें डिप करनी है और बॉयल करना है। जब 2 कप रह जाएँगे, आप शुगर इस्तेमाल नहीं करेंगे। सबसे बेहतर चीज़ है गुड़। खालिस गुड़ मिल जाए, आपने उसके अंदर हल कर लेना है। शहद मिल जाए तो क्या ही बात होगी। ये आपने कहवा इस्तेमाल करना है और चुस्की-चुस्की लेके आहिस्ता-आहिस्ता आपने दिन में 2 से 3 मरतबा इस्तेमाल करना है। इंशाअल्लाह गले की खराश हो, गला आपका खराब हो चुका हो, आवाज़ बैठ चुकी हो, दर्द कर रहा हो, इसके साथ बलगम हो, कीड़ा गिरता हो गले में, रेशा हो, आपकी जो चेस्ट है, छाती है, इसके अंदर इन्फेक्शन हो, इंशाअल्लाह बहुत बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। आपकी पुराने से पुरानी खांसी जो है उससे आपकी जान छूट जाएगी। मेरे पास मेरा अपना साइलेंट कफ सिरप होता है, मैं उसके साथ ये कहवा इस्तेमाल करवाता हूँ। इसका एक दफ़ा का इस्तेमाल ही आपको रिजल्ट दिखा देता है। जितनी भी पुरानी खांसी हो इंशाअल्लाह आपकी चुटकियों में ख़त्म हो जाएगी। लेकिन ये आपने 2 से 4 दिन डेली बेसिस पे आपने इस्तेमाल करना है लगातार। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आपकी पुरानी से पुरानी खांसी हो, जितने भी ये मैंने आपको मसाइल बताए गले के हवाले से, बलगम के हवाले से, इंशाअल्लाह ठीक हो जाएँगे। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। नाज़रीन, मैं इस तरह की वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर होता रहता हूँ। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।